Welcome back to Eva News TV, and I am Megha Verma. Let's have a look on our special story. Yeah, good afternoon, everyone. What a pleasure to be here this afternoon with all of you on this beautiful, well-designed program at PhD. Let me take this wonderful opportunity to extend my heartiest congratulations to the organizers and also my special thanks for inviting me here and giving me this wonderful opportunity to be part of this program. Respected Goenka ji, Sabharwal ji, Ashok ji, Sharad ji, Mamta ji, Vibhor ji, Gupta ji, or Jhunjhunwala Madam ji, or ladies and gentlemen, let me start with two lines which I am recollecting. Ke swayam vidhata hove manav, antar mein vishwas jagao, chalo na mitte pad chinno par, apne raste aap banao, apni atma jyoti par nirbhar, apne surya swayam ban jao. And I think if I'm not wrong, it's a high time for all of us, especially for MSMEs, to take this as a tone of the day and start working rigorously for the promotion of the country. And if I'm not wrong, any industry which has gone out of way to use this power is no other than media and entertainment industry. The Mantras Foundation proudly conducted the MASA Conclave and Awards, a prestigious event celebrating the achievement of MSMEs and startups at the PhD Chamber of Commerce and Industry, New Delhi. The event was a grand success, which was by esteemed dignitaries, industry leaders and notable personalities from across India. The event highlighted the crucial role these enterprises play in the economic development and growth of the country. The evening was graced by esteemed guests of honor, including Rajneesh Goenka, Chairman, MSME Development Forum, B.K. Sabharwal, Chairman of Capital Markets at PhD CCI New Delhi, C. Ashok Goyal Devra, former Vice President and Treasurer of BJP Delhi, Dr. Sandeep Marwa, Founder President, AFT University, Dr. Sharad Kohli, founder of KCC Group and a renowned economist, Kailash Gupta, president Delhi Udyog Vyapar, and Abhinav Chaturvedi, a celebrated actor. The event also saw the launch of three insightful books by young authors Saisha Agrawal, Nikunj Anand, and Naisa Chima under the banner of Young Minds EdTech Advisory LLP, which was founded by Dr. Tanvi Gupta. Additionally, a special MSME-themed book by Mamta Binani, former president ICSI, was unveiled, offering valuable insights and guidance for the stipulated sector. The event also featured two engaging panel discussions on pivotal topics. The first panel discussed titled Funding the Future of MSMEs, delved into various strategies and opportunities for securing financial support to drive growth and innovation. The second panel discussing the role of AI in supporting the data and future of MSMEs explored how artificial intelligence can revolutionize data management and business operations for MSMEs, highlighting the technological advancement shaping the industry's future. There was a fashion show sponsored by AFT in the form of a power walk, showcasing the creativity and innovation within the fashion industry. The dynamic presentation captivated the audience and underscored the diverse talent present within the MSME sector. Prominent figures such as Rajat Bedh, a merchant banker and IPO specialist, Sanjay Gakhar, Regional Head of Business Development at MCX, and Anand Chari from the SME and Startup Division of BSC were among the attendees, showcasing the event's significance and widespread impact. The MASA Award provided a platform for networking, knowledge exchange, and a celebration of the entrepreneurial spirit that diverse the nation's economic engine. The event felicitated MSME entrepreneurs and startups
from diverse fields including textile, education, technology, media and food, highlighting their contribution to their respective industry. The MASA Conclave and Awards is sponsored by Vikas Gupta, Secretary of Manesar Welfare Association, SMC Global, PhD Chamber of Commerce, and Baldev Gupta of TT Constructions, aim to recognize and honor MSMEs and startups, innovative spirit and entrepreneurial excellence. Adding to the evening's allure, gifting partners 360 Life the Leather Life provided exclusive gifts for the attendees. Let's talk about Mantras Foundation. The Mantras Foundation is dedicated to promoting and supporting the growth and development of MSMEs and startups through various initiatives, events and programs. With a mission to foster innovation and entrepreneurship, the foundation aims to create a thriving ecosystem for businesses to flourish. Let's hear what the attendees have said. और देश अगर चाइना का ऑल्टरनेटिव बनना चाहता है, जो कि वर्ल्ड देख रहा है, वर्ल्ड बनाना चाहता है, तो हमें अपने एमएसएमईज को आगे बढ़ाना पड़ेगा। मेरा दूसरा ये है कि एमएसएमईज शुड जॉइन, दे शुड जॉइन टुगेदर, दे शुड कलेक्ट, कलेक्टिवली जब काम होगा तो ऑटोमेटिकली जो हमारे इश्यूज हैं वो रिजॉल्व होंगे। और हमारे पास, मैंने एक्चुअली प्रदीप भाई इनको इसलिए करा मोटिवेट, अल्टीमेटली इन्होंने एमएसएमईज को वहाँ तक पहुँचाना, ठीक है ना। दे आर द पीपल, दे आर योर एम्बेसडर्स। आपने जो आज प्रोग्राम किया, मेन जो है सफलता इनके कारण होगी, मतलब जो ऑडियंस है वो तो होगी, पर दे आर, अभी मुझे संदीप भाई से बात हो रही थी, कितना ये मन में लेके बैठे हैं, कहाँ तक आपको ये ऊपर लेके जाएंगे। सभी को मेरा नमस्कार। और आज इस पीएचडी चैम्बर ऑफ कॉमर्स के इमीडिएट डायस पे बैठे हुए मेरे बहुत ही मित्र और एमएसएमई के लिए जिन्होंने अपनी बहुत जान लगाई और उनकी बातों से जो झलक भी रहा था पेज, तो ऐसे रजनीश गोयनका जी, एक बार जोरदार उनके लिए ताली को बजाई। सबरवाल जी जो कि उनको कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहे थे मेरे शब्दों में, उनको सप्लीमेंट कर रहे थे, उनके पेन को सप्लीमेंट कर रहे थे। तो ऐसे हमारे मित्र सबरवाल जी, शरद कोहली जी, संदीप मारवा जी, बलदेव जी, ममता बियानी जी, विभो टंडन जी, प्रज्ञा जी जो खूबसूरती से इसका संचालन भी कर रही है और समय समय पर बता भी रही है कि वो टाइम इज आउट। एंड यहाँ पर बैठे हुए सभी एमएसएमई के मेरे भाई और बहनों, मैं सबको आपको नमस्कार करता हूँ, आपका अभिनंदन करता हूँ। मित्रों, एमएसएमई इस हमारे भारतीय अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी है, और सही मानों में जो हमारे आत्मनिर्भर भारत का जो मूल मंत्र है वो एमएसएमई है। महात्मा गांधी जी ने कहा था बहुत वर्षों पहले कि हमें अधिक से अधिक प्रोडक्शन चाहिए, लेकिन वो प्रोडक्शन कैसा चाहिए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व, यानी कि हमें, वी नीड प्रोडक्शन ऑल्सो बट वी नीड पीपल ऑल्सो, जो उसको ज़्यादा लोग उसको प्रोडक्शन को करें। और जो हमारे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का भी जो आर्थिक चिंतन था वो भी यही था कि जब तक अंतिम व्यक्ति का उदय नहीं होगा तब तक ये देश महान नहीं बन सकता। और कुल मिलाकर इस देश के अंदर आज हमारी 140 करोड़ देश की आबादी है, ये महात्मा गांधी जी के वक्त हम 50-52 करोड़ थे। तो उन्होंने देखा कि एक इम्बैलेंस है, कुछ लोग बहुत अमीर हैं, कुछ लोग बहुत गरीब हैं, शोषित है, पीड़ित है, वंचित है। जब तक हम उन सब लोगों को साथ लेकर नहीं चलेंगे, जब तक उनका फाइनेंशियल इंक्लूजन नहीं होगा, तब तक ये देश आगे नहीं बढ़ सकता। और आज जो हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी, उनका एक ही मूल मंत्र है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। तो जो महात्मा गांधी जी का जो विजन था, जो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी का जो विजन था, उसी विजन को आगे लेकर नरेंद्र मोदी जी आगे बढ़ रहे हैं। और उनकी हर बात के अंदर, जैसे कि अभी रजनीश जी ने कहा, सबरवाल जी ने कहा कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार में अगर उनकी सबसे बड़ी कोई प्रायोरिटी है तो वो एमएसएमई, क्योंकि एक ऐसा वर्ड है, एक ऐसी दुनिया है जो बरसों से उपेक्षित थी। लोग इनको एक इनफॉर्मल सेक्टर के अंदर देखते थे, छोटी छोटी इकाइयां,
अभी जैसे उन्होंने बताया कि 6 करोड़ से भी ज्यादा ऐसी इकाइयां हिंदुस्तान में हैं और 50-60 करोड़ से भी ज्यादा लोग उसमें काम करते हैं। आज उद्यम पोर्टल में 1,85,00,000 ऐसी एंटरप्राइजेस रजिस्टर्ड हो गई है जो अपने आप में जिसको फॉर्मल सेक्टर करने का काम इस सरकार ने पहली बार किया है, जिसमें 11,70,00,000 में आज डाटा पड़ रहा था कि ये ऑफिशियल फिगर है भारत सरकार की, 1.85 करोड़ एंटरप्राइजेस एमएसएमई में रजिस्टर्ड हैं और उसमें 11,71,00,000 लोग आज के दिन काम कर रहे हैं। और ये जो इनफॉर्मल का जो फॉर्मल के अंदर इंक्लूजन हो रहा है, आज आप देख रहे हैं कि जीएसटी बढ़ रही है देश के अंदर। हम लोग मंत्रास ग्रुप के डायरेक्टर्स प्रज्ञा झुंझुनवाला और विभो टंडन जी आज बहुत ही खुश हैं कि हमारा जो मासा इनिशिएटिव है, एमएसएमई एंड स्टार्टअप एक्सेलरेटर इनिशिएटिव, ये आज दिल्ली में लॉन्च हो गया। ये एक इनिशिएटिव है, इवेंट नहीं है। इसमें हम लोग एमएसएमई स्टार्टअप्स जो बैंकर्स हैं, इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स हैं, ये एक जोड़ने का एक बहुत बड़ा एक चेन है, प्लेटफॉर्म है, B2B प्लेटफॉर्म, जिसमें हम लोग सपोर्ट करना चाहते हैं ताकि हम लोग विश्व गुरु बन के उभर के आए, भारत एक विश्व गुरु बन के उभरे एमएसएमईज और स्टार्टअप्स के माध्यम से। तो आज का जो कार्यक्रम था, इसमें हम लोग ऐसे एसएमईज को इनवाइट किए थे जिन लोगों को नॉलेज शेयरिंग चाहिए कि कैसे फ्यूचर फंडिंग करें, और उसके लिए हम लोगों ने सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स बुलाए थे। सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स में हम लोगों के पास NSE, BSE, मल्टी कमोडिटीज एक्सचेंज, बैंकर्स, सब ने मिलकर एक बहुत ही अच्छा पैनल डिस्कशन किया कि हम लोग किस तरह फ्यूचर में अपने आप को फंड कर सकते हैं। हमारे चीफ गेस्ट के रूप में वीके सिंह जी, जनरल वीके सिंह जी आज खुद प्रेजेंट नहीं हो पाए, लेकिन उनकी शुभकामनाएं अपने मैसेज के द्वारा उन्होंने हमारे पास भेजी। और हमारे एमएसएमई डेवलपमेंट फोरम के चेयरमैन रजनीश गोयनका जी, बीके साबरवाल जी PhD चेंबर्स ऑफ के कमोडिटी चेयर एक्सपर्ट कमेटी में, तो सबने मिलकर अपने प्रेजेंस के साथ, एक कमिटमेंट के साथ, एक जो सबको एक जुनून दिया, मोटिवेशन दिया कि हम लोग सब एमएसएमई के साथ हैं, क्योंकि जब तक सारे जो लेग्स हैं, वर्टिकल्स हैं, सबके एक्सपर्ट्स एक साथ नहीं जुड़ते हैं तो एमएसएमईज को हिम्मत नहीं आती है। और आगे का जो कार्यक्रम है, विभोर जी पूरा डिटेल्स में बताएंगे। विभोर जी, हमारा ये मानना है भारत में और पूरे विश्व में अगर हमें किसी तरह की क्रांति लानी है तो वो सिर्फ एक ही क्रांति है, और वो क्रांति ऐसी है कि जिसमें हर व्यक्ति खुशहाल हो, हर घर में खाने के लिए रोटी हो, खाना हो, और हर व्यक्ति समृद्धता की तरफ, यानी समृद्ध होने की तरफ अग्रसर हो रहा हो। एक वाणिज्य संगठन की, एक चेंबर ऑफ कॉमर्स की, या किसी भी व्यवसाय एसोसिएशन की एकमात्र उपलब्धि यही है कि वो कितने ज़्यादा लोगों को ऊपर उठा सकता है, कितने ज़्यादा लोगों को ऊपर की तरफ धकेल सकता है। ना वो पॉवर्टी लाइन तो दूर की बात है, बल्कि हम उनको ये कह सकें कि वो अफ्लुएंट के सेगमेंट में आए ज़ीरो से उठकर, तो ज़ीरो से लेकर वो 10 तक या 100 तक पहुँचे, यही हमारा सबसे बड़ा एक चैलेंज और हमारा सबसे बड़ा अवार्ड यही है। और हम एमएसएमई एंड स्टार्टअप एक्सेलरेटर के माध्यम से यही करना चाहते हैं कि अगर 10%, यानी अगर हम बोलें कि 10 करोड़ के आसपास एमएसएमईज या व्यवसाय से जुड़े हुए लोग हैं जिनके माध्यम से हम 30 करोड़ या 40 करोड़ की जनता तक पहुंच सकते हैं, वो भले कोई भी हो, किसी भी प्रदेश में रहते हो, कुछ भी मानने वाले हो, लेकिन हमारा सबसे बड़ा उद्देश्य ये होना चाहिए कि उनके घर में खुशहाली हो, वो अपनी जो मिनिमम एग्जिस्टेंस लेवल है उससे ऊपर जाकर उस लेवल तक पहुँचे जहाँ वो खुद नहीं बल्कि 10,000-100,000 लोगों को एम्प्लॉय कर सकें और उनको भी खुशहाल कर सकें। और मेरा ये मानना है कि ये जो उसको करने में जो 3 सबसे बड़े खंबे या 3 सबसे बड़े पिलर्स हैं, उसमें पहला और सबसे बड़ा है जागरूकता, अवेयरनेस, नॉलेज, जानकारी, सबसे बड़ा। दूसरा जिस पर हमें काम करना है बहुत ज़्यादा, वो है फाइनेंस का सपोर्ट देना एमएसएमईज को, छोटे उद्योगों को, भले ही वो यहाँ से कुछ दूर रहने वाले गज मुरादाबाद के छोटे छोटे व्यापारी हों, या फिर वो छोटे से गाँव में रहने वाले जो हाथ की कारीगरी करने वाले काम, वो भी एक एमएसएमई है। और दूसरा जो फाइनेंस की बात बताई मैंने, जिसमें बैंक्स और जितने भी इंस्टीट्यूशंस हैं वो सब करना चाहते हैं, लेकिन उन तक पहुंचने के लिए हमें एक ब्रिज का काम करना है, एक पुल का काम करना है। और तीसरा यानी मार्केट की पहुंच, जो बहुत ज़रूरी है। और चौथा जो आज के दिन बिना, आप उसके बिना नहीं चल सकते, वो है टेक्नोलॉजी। तो ये 4 जो पिलर्स हैं, इन पिलर्स को उन तक पहुँचाना, उनको इसका सपोर्ट करना, ताकि उन एमएसएमईज के माध्यम से हर घर में खुशहाल लोग हों, हर घर में पर्याप्त मात्रा में धन हो, पर्याप्त मात्रा में सुख समृद्धि हो,
और तभी जब भारत में एक भी ऐसा इंसान नहीं बचेगा जो कि कष्ट में हो, जिसमें तकलीफ़ हो या जिसमें किसी भी तरह की उसको परेशानी हो और वो सारे लोग खुशहाल हो, तभी मैं मानूंगा कि हमारा असली उद्देश्य पूर्ण हो। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। थैंक यू सर। आज हम लोगों ने जो किया है, एक तो हम लोग का एक पैनल डिस्कशन था SME कि फर्दर फ्यूचर फंडिंग कैसे करें, फिर हम लोग का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन था जिसमें हम लोग के डिजिटल एक्सपर्ट्स आए थे, जैसे आज के जो स्टार्टअप हैं उसको कैसे हम लोग आगे बढ़ाएं, तो डिजिटलाइजेशन और IT सपोर्ट, तो अपने पास एक्सपर्ट स्पीकर्स थे इसी टॉपिक्स पे और उन्होंने बहुत ही अच्छा एक पैनल कंडक्ट किया। फिर अपना एक प्रयास रहता है क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप इज़ वेरी डिफ़िकल्ट, तो जो लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं और आगे बढ़ने की चेष्टा कर रहे हैं तो हम लोग उनके एफर्ट्स को रिकग्नाइज़ करते हैं। तो हम लोगों का एक कॉन्सेप्ट ये है कि हम लोग एक नॉलेज शेयरिंग के साथ में रिकग्निशन पार्ट भी रखते हैं। रिकग्निशन पार्ट में हम लोग उन MSMEs और स्टार्टअप्स को रिकग्नाइज़ करते हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, जो लोग बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं, एक्सेलेंट काम कर रहे हैं, उनको हम लोग एक्सेलेंस अवार्ड देते हैं। तो ये दोज हु डिज़र्व गेट द अवार्ड, नॉट दोज हु रिज़र्व, ये अपने कॉन्सेप्ट लेके, बिकॉज पीठ थपथपाने से, अप्रिशिएट करने से आगे बढ़ने का मोटिवेशन मिलता है। ये मोटिवेशन बहुत ज़रूरी है MSMEs के लिए। और हम लोग इसमें बहुत स्टूडेंट्स को भी इंस्पायर करते हैं फॉर फ्यूचर एंटरप्रेन्योरशिप। तो हम लोग का एक आज एक सेक्शन था फैशन स्टूडेंट्स के द्वारा पावर वॉक, जो लोग स्टूडेंट्स हैं वो आगे चल के एंटरप्रेन्योर्स बनेंगे, तो उनको भी मोटिवेट करने के लिए मासा एक प्लेटफॉर्म है जिसमें हम लोग उनके द्वारा फैशन इंडस्ट्री में कैसे एंटरप्रेन्योरशिप कर सकते हैं वो भी था। तो इस तरह पूरे ओवरऑल पूरा प्रोग्राम काफ़ी अच्छा रहा जिसमें बहुत लोग जुड़े और आगे की काफ़ी स्ट्रैटेजीज डिस्कस हुई, नेटवर्किंग मिली, लोगों को एक दूसरे से जुड़ने का अवसर मिला और कुछ एक स्टार्टअप्स के ऐसे आइडियाज़ आए जिनसे दूसरे भी, तो एक से जब 100 में आइडियाज़ जाते हैं तो एक्चुअली 100 गुना होते हैं, एक और एक 11 नहीं 111 होते हैं। शुक्रिया अदा करता हूँ कि एक बार फिर से MSME को लेकर एक बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम यहाँ पर रचा गया है, क्योंकि मैं खुद फिल्म, टेलीविज़न, मीडिया, आर्ट और कल्चर के क्षेत्र से हूँ, ये कहते हुए मुझे बड़ा हर्ष हो रहा है कि 99% जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस फिल्म, टीवी, मीडिया, आर्ट, कल्चर, यानी कि जो क्रिएटिव फील्ड से जुड़ी हुई हैं, वो सभी MSME का हिस्सा हैं। ये शायद बहुत लोगों को नहीं मालूम रहा होगा अब तक, और क्योंकि मैं खुद इंटरनेशनल चैम्बर ऑफ मीडिया एंड एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का अध्यक्ष हूँ, और इस चैम्बर के ज़रिए हम लोग तमाम इन MSMEओं को जो कि क्रिएटिव वर्ल्ड का हिस्सा हैं उन्हें प्रमोट करने में लगे हुए हैं। बहुत सारी ऐसी फैसिलिटीज़ हैं जो एक नए स्टार्टअप को मिल सकती हैं, जो पुराने हैं उन्हें भी बड़ी आसानी से बैंक लोन मिल सकते हैं, चाहे वो फिल्म स्टूडियो है, एडिटिंग स्टूडियो है, चाहे कैमराज हैं, इक्विपमेंट है, चाहे और भी कोई क्रिएटिव आर्ट आप शुरू करना चाहते हैं, तो आपको आज की डेट के अंदर बड़ी आसानी से बैंक लोन मिल सकते हैं। और मुझे लगता है कि ये बात जितनी ज़्यादा दूर तक जाएगी उतने ज़्यादा लोग इससे प्रभावित होंगे। पेंडेमिक से पहले तकरीबन 1,80,000 करोड़ रुपए की ये इंडस्ट्री थी, और सबसे बड़ी जंप अगर किसी ने ली है पेंडेमिक के बाद तो मीडिया और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री ने जंप ली है। 12% के रेट के हिसाब से हमारी इस पूरी इंडस्ट्री का ग्रोथ हुआ है, हम लोग 3,80,000 करोड़ की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। ये कैसी इंडस्ट्री है जिसमें तकरीबन 1 करोड़ आदमी काम करता है, जो अपनी रोज़ी रोटी कमा रहा है, और इतना ही नहीं बल्कि ये जो इंडस्ट्री है वो 1 करोड़ और लोगों को मदद कर रही है अपनी रोज़ी रोटी कमाने में, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स है, इलेक्ट्रिकल्स है, चाहे वो फैशन है, चाहे वो इंटीरियर है, चाहे वो कंस्ट्रक्शन है, जो कुछ भी इस इंडस्ट्री के साथ जुड़ता है वो भी आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। और आज के इस कार्यक्रम में मैं तो इतना ही कहूँगा कि मुझे यहाँ सौभाग्य मिला बात करने का, और देश भर और दिल्ली के हर कोने से इस वक्त यहाँ पर लोग मौजूद हैं। लोग जब बातें सुनते हैं तो उन्हें समझ आती है और वही समझ उनको आगे लेके जाती है। नमस्कार, मैं हूं अभिनव चतुर्वेदी और मेरे साथ हैं परम श्रद्धेय आदरणीय श्री रजनीश गोयनका जी। मैं इनको MSME का भीष्म पितामह कहता हूं। रजनीश जी, कैसा लग रहा है आज कलकत्ते के सब लोग पधारे हैं यहां पर? देखिए, आज एक नई फीलिंग आ रही है कि जिन MSMEs को पहले भाव नहीं मिलता था, आज वो इतने स्प्रेड कर गए हैं कि कलकत्ता से MSMEs, दे हैव कम टू दिल्ली टू टेल द दिल्ली MSMEs टू थिंक
ऑफ ग्रोथ। आज वो बता रहे हैं कि आईपीओ कितना 100 करोड़ का था, वेंट ऑफ टू 10,000 करोड़। सो वी आर गेटिंग इनसाइट दैट वी कैन ग्रो लीप्स एंड बाउंड्स। अब ये पुराने दिन नहीं रह गए कि बड़े लोग ही सिर्फ ग्रो कर सकते हैं। MSMEs हैव द अपॉर्चुनिटी टू ग्रो। और आज का जो प्रोग्राम है या हम जो कर रहे हैं, हम यही समझाते हैं MSMEs को कि अपनी उस कन्विक्शन से बाहर निकलो एंड ट्राई टू थिंक ऑफ स्काइज। अगर धीरू भाई अम्बानी था, किस टाइम वो MSME था और उसके बाद वो धीरू भाई अम्बानी बना, उन्होंने इतनी बड़ी कॉरपोरेट खड़ी की। मतलब आपका ये कहना है कि स्मॉल इज बिग, सोच बड़ी होनी चाहिए। सोच बड़ी होनी चाहिए और अपने आप में करेज होना चाहिए। हम जो एक स्लोगन दिया हमने, ट्रांसफॉर्मिंग जॉब सीकर्स टू जॉब क्रिएटर, अगर आप ये सोच के रहो कि भाई मेरे को तो 5 तारीख को चेक चाहिए, तो आप लिमिट हो जाओगे। और अगर आप में करेज है कि यू कैन टेक द रिस्क एंड यू कैन एक्सेप्ट द चैलेंजेस, देन यू स्काई इज द लिमिट एंड देन यू कैन मेक मनी। इंस्टेड ऑफ यू बीइंग एन एम्प्लॉय, यू कैन एम्प्लॉय 100 पीपल एंड बी द बॉस। तो वो सोच जो है वो अब आ रही है और मैं उसके लिए मोदी जी को इसलिए बधाई और धन्यवाद देना चाहूँगा कि 2014 में जब वो प्राइम मिनिस्टर बने जी, और मेरे को मौका मिला उनके साथ अमेरिका जाने का, और उन्होंने मेरे को मोटिवेट किया कि MSMEs को प्रमोट करो। मेरे को कई दोस्तों ने कहा यार क्या MSMEs के पीछे लग गए, आप तो जेब से पैसा लगा के काम करते हैं। उन्होंने कहा कॉरपोरेट्स के लिए काम करो, बट आई फाउंड दैट देर इज़ ए वैक्यूम इन दिस सेक्टर। आई केप्ट ऑन डूइंग एंड फाइनली आज देखिए कि आज MSMEs को सारा वर्ल्ड रिकग्नाइज कर रहा है। मेरे को रशिया ने इनवाइट किया टू अंडरस्टैंड हाउ इंडिया इज़ ग्रोइंग इन MSME। दे वांट टू ग्रो। इंडिया इज़ टुडे 99% MSME एंड रशिया इज जस्ट 23%। सो इस करके एंड इंडियन हम लोग तो हैं ही एंटरप्रेन्योर, एंटरप्रेन्योरल जीन्स है हमें। 1000 ईयर्स भी आप पीछे देखिए तो हम तो जॉब करते ही, नौकरी करता ही नहीं था कोई, सारे काम करते थे, एंटरप्रेन्योर थे। मैंने भी कभी नहीं की सर। यस yes. सो मैं ये समझता हूँ कि जो अंग्रेज़ों ने हमें नौकर बनाया, हमें उस सोच से बाहर निकलने की ज़रूरत है। और सारा वर्ल्ड देख रहा है कि एक चाइना का अल्टरनेटिव चाहिए। That's right. चाइना ने जिस तरह से वर्ल्ड को चीट किया है, सॉरी टू से ऑन द मीडिया, इंडिया ने इज द ओनली कंट्री इन द वर्ल्ड विच इज मोस्ट रिलायबल एंड डिपेंडेबल। थाउजेंड्स ऑफ इयर्स एनी थिंग नो पीपल यूज टू कम टू इंडिया। मैं उस दिन टीवी पे रेडियो में सुना, मुझे खुद नहीं पता था कि वास्कोटी गामा, हमें तो लगा वो रूट ढूंढने आया था। नो, तो लूटने आया, ही केम हियर टू लूट अस। मेरे को उस दिन सुना कि वो जो ये काली मिर्च होती है, सर मैं तो आई वाज आई हैव डन माय मास्टर्स इन हिस्ट्री फ्रॉम सेंट स्टीफन्स कॉलेज, तो आप जो कह रहे हैं बिल्कुल सत्य है। यस, तो हम लोगों को लूटा, हम लोगों को नौकर बना दिया। अब दोबारा से वो वक्त आया है। मैं मोदी जी का पॉलिटिकली बात नहीं कर रहा, उन्होंने जो विजन हमें दिया, यूथ को दिया, हम एंटरप्रेन्योर्स को दिया, इंडिया इज गोइंग टू रूल द वर्ल्ड इन कमिंग 10 ईयर्स, आई टेल यू। एंड उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन MSMEs की और यूथ की होगी। सो इसलिए आपके चैनल के माध्यम से मैं यूथ और युवाओं को कहना चाहूँगा कि अपने मालिक खुद बनो, बी योर बॉस इंस्टेड ऑफ बीइंग एन एम्प्लॉय। और जो एक आदमी एक नौकरी छोड़ के बिजनेस में आता है, वो एवरेज 5 लोगों को जॉब देता है। तो देश में इतनी जॉब्स है नहीं, हर आदमी अगर नौकरी चाहिए सरकार कहाँ से लाएगी। हम जॉब क्रिएटर बने, जैसे मैंने बताया एवरेज आप छोड़ के 5 जनों, एक तो आप अपनी जॉब की जगह छोड़ेंगे, 5 जनों को और जॉब। फिर सबसे बड़ा है कि सोशल स्ट्रक्चर जो है वो MSME से बढ़ेगा। आप जॉब करोगे,
आपकी जॉब लग गई बॉम्बे, माता पिता को छोड़ के आप बॉम्बे चले जाओगे, सोशल स्ट्रक्चर ब्रेक हो रहा है। अगर आप अपना काम करते हो तो माँ बाप के पास अपने घर में रहो, फ्लाइट बचेगी, रूरल अर्बन फ्लाइट बचेगी, वो बचेगी और अपने सोशल स्ट्रक्चर स्ट्रेंथन होगा। इट्स नॉट ओनली मेकिंग मनी, इट्स ओवरऑल स्ट्रक्चरिंग। आपका कहना है गुंटा जी कि अपने जहाँ हैं वहीं रह के एम्प्लॉयमेंट जनरेट करें। सर आज गांव जो है आप देखिए, गांव खाली होते जा रहे हैं। फार्मर का बेटा, किसान का बेटा, वो खेती बाड़ी नहीं करना पंजाब। सो इस करके मेरा कहना है कि एंटरप्रेन्योरशिप विल स्टॉप दिस माइग्रेशन टू एन एक्सटेंट। अगर आप गांव में अपनी एंटरप्राइज करते हो, अपने माँ बाप के पास रहते हो, चलो आपको खेती नहीं भी करनी है, आप वहाँ के काम करो। अब इतनी अपॉर्चुनिटी गांव पे, इतना फोकस है, इवन मल्टीनेशनल कंपनीज दे आर लुकिंग फॉर टायर टू टायर थ्री सिटीज। नमस्कार, मैं सफीना जोसेफ, प्रेसिडेंट नारी शक्ति वुमेन वेलफेयर चैरिटेबल ट्रस्ट। कर्नाटका बेस्ड एक ट्रस्ट है और हमारे पास 3 लाख महिलाओं का स्ट्रेंथ है जिन्हें हम रोज़गार देते हैं। आज मुझे प्रज्ञा जी ने ये मौका दिया मासा से कि आज मैं इस कार्यक्रम में उपस्थित रही हूँ और मुझे ये अवार्ड मिला है फॉर द एक्सलेंसी अवार्ड एंड वुमेन एम्पावरमेंट पे। जिस तरीके से हम लोग महिलाओं को रोज़गार देते हैं और MSME का बहुत बड़ा रोल है आज के दौर पे, जैसे हमारी सरकार ने ये एक बेनिफिट हमें दिया है, इसे अवेल करने के लिए मैं सोच रही हूँ कि जितनी ज़्यादा अवेयरनेस स्प्रेड करूँ वो शायद तभी महिलाओं तक वो मैसेज पहुँचेगा कि हम इसे कैसे अवेल कर सकें, क्योंकि कईयों को तो MSME के बारे में पता भी नहीं है, उस पर क्या बेनिफिट्स हैं उन्हें पता ही नहीं है। तो मेरी आज से ये अवेयरनेस कैंपेन शुरू हो जाएगी MSME के लिए। भारत का जो MSME सेक्टर है वो लगातार बढ़ रहा है और सही मानों में कहूँ तो भारत की जो अर्थव्यवस्था उसकी रीढ़ की हड्डी है। और आज जो उद्यम प्लेटफॉर्म जो भारत सरकार ने इसके लिए जारी किया है उसमें 1.85 करोड़ यूनिट्स ने अपने आप को रजिस्टर कराया है और जिसमें 11 करोड़ 71 लाख लोग इसके अंदर एम्प्लॉयड हैं, जबकि आंकड़ों के हिसाब से करीब 6 करोड़ ऐसी यूनिट्स हैं। तो धीरे धीरे जो भारत का जो MSME सेक्टर है वो फाइनेंशियल इंक्लूजन उसका हो रहा है और भारत सरकार ने, मोदी सरकार ने लगातार MSME की चिंता की है, क्योंकि महात्मा गांधी जी ने भी कहा था कि इस देश में हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन चाहिए, लेकिन प्रोडक्शन वो चाहिए जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्वॉल्व लोग हों और MSME सेक्टर उसी को ध्यान में रखते हुए इसको प्रमोट करना, इसकी चिंता करना के लोगों की यूनिट कैसे लगे, उनको फिनेंस कैसे मिले, जब उनकी सेल हो जाए तो उनका पैसा कैसे वापस आए, ये सारी चिंताएं भारत सरकार कर रही है और लगातार MSME की हैंड होल्डिंग कर रही है, जहाँ जहाँ उनकी ज़रूरत रहती है उसकी मदद कर रही है। और आज का जो सेमिनार और जिसको हम कह सकते हैं सिंपोजियम, ये ऐसी चीज़ें लगातार होती रहनी चाहिए जिससे कि विचारों का आदान प्रदान होता है और इससे नए विचार भी सामने आते हैं और सरकारों के लिए भी इसके अंदर बहुत सारे सुझाव निकलते हैं। मैं PhD चैम्बर्स को भी बहुत बहुत धन्यवाद और उसका आभारी हूँ कि ऐसे कार्यक्रम भविष्य में भी होते रहने चाहिए। That's all for now. For more updates, subscribe the Even News TV. Thank you.